वो छोटी चम्मच कर ले सुबह शाम को, इससे ज्यादा नहीं लेना। चूसना है, एकदम पानी से नहीं निकलना, शर्त इसमें यही है। खुरता रहेगा जाता रहेगा, खुरता रहेगा जाते रहेगा, आटा मुक जाएगा, खत्म हो जाएगा। दूसरे या तीसरे रोज के बाद आपको खांसी नहीं होगी, चाहे बलगनी है चाहे गैर बलगनी, खुश्क खांसी जिसको कहते हैं। तो ये आज का मेरा ये जो अनुमान है, सब्जेक्ट है, ये आप करके देखें, बड़े बड़े नुस्खों पर हावी है। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको एक अजीबोगरीब, है तो बड़ा पुराना लेकिन बाद दफ़ा ना बंदों के जहन में होता है ना हुक्मा साहबान तबीब साहबान के जहन में आता है। मैं वर्क गर्दानी कर रहा था पुरानी कुतुब की, मेरे आबा अजदाद की भी 2 4 5 6 किताबें हैं जो अब इंडिया से ला सके हैं। बहरहाल उनमें एक नुस्खा मैंने पढ़ा, अजीब बात। इसका नाम है पीली बकई से खांसी का इलाज। पीली बकई के आटे से खांसी का इलाज ये है। अभी नहीं बताऊंगा क्योंकि आप पहले सब्सक्राइब करें मेरा चैनल। पीली बकई ले लें, उसको ग्राइंड करें, या पीली मकई का आटा मिल जाता है, थोड़ा सा ले लें, बस ये नुस्खा है ना जी। मकई का आटा एक चुटकी बार, कितना, एक चुटकी बार, छोटे से बच्चों के लिए, वो बेशक आप चने की दाल के बराबर दे दें, मुंह में रखकर वो चूसता रहेगा, दैट इज इनफ एंड सफिशिएंट। रात को भी यही करना है और चूसना है, इसके बाद कोई चीज़ नहीं खानी पीनी। अगर बड़ा आदमी है वो छोटी चम्मच कर ले सुबह शाम को, इससे ज़्यादा नहीं लेना। चूसना है, एकदम पानी से नहीं निकलना, शर्त इसमें यही है। खुरता रहेगा जाता रहेगा, खुरता रहेगा जाते रहेगा, आटा मुक जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। दूसरे या तीसरे रोज़ के बाद आपको खांसी नहीं होगी, चाहे बलगनी है चाहे गैर बलगनी, खुश्क खांसी जिसको कहते हैं। तो ये आज का मेरा ये जो अनुमान है, सब्जेक्ट है, पीली बकई के पीले आटे से खांसी का मुजर्रब इलाज। ये आप करके देखें, बड़े बड़े नुस्खों पर हावी है, भारी है। इंशाल्लाह शिफा तो अल्लाह करीम देगा, ठीक है। आखिर में यही मेरी बात होती है, लेकिन नुस्खा ईमानदारी से दिया जाए, अच्छा दिया जाए, मुजर्रब दिया जाए। मुजर्रब उसको कहते हैं कि कई मरीज़ों ने इसको आजमाया होता है और वो करेक्ट हो जाते हैं, शफा याब हुए हो, तजर्बा शुदा हो जाता है वो नुस्खा, उसको कहते हैं मुजर्रब, ठीक है। तो ये लोगों को भी बताएं, सवाब हासिल करें। तो जाते जाते सब्सक्राइब करें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।